हेलो गाइज, मैं आपके लिए फिर एक न्यू प्रैंक लेके आई हूँ। और आज हम कहीं जा रहे हैं, मार्केट तक ही जा रहे हैं, ज़्यादा दूर नहीं जा रहे हैं। पर ये एक स्प्रे है, इसकी स्मेल थोड़ी सी अजीब सी है, ठीक है। और ये मेरा फ़ोन है और मैं फ़ोन में ऐसी आवाज़ लगाऊंगी जैसे फाल्ट हुआ हो, ठीक है। तो वो एक बार अपना मास्क लेने गए हैं, आ जाने दो और आप वीडियो में बने रहें, ठीक है। क्योंकि वीडियो इसलिए बन जाएगी, वो थोड़ा सा हम तो बैठ गए हैं पर वो अपनी गाड़ी वाड़ी थोड़ी सी साफ़ करेंगे, ठीक है। ओके, आ गए आप, वीडियो में बने रहिए, वेट एंड वॉच, ठीक है। आ रहे हैं। और ये स्प्रे है, मैं थोड़ा ऐसे इसे मार देती हूँ, जो वो आए तो उन्हें थोड़ी अजीब सी स्मेल महसूस होए। भाई रे बहुत गंदी हो रही। की मैं अपने टाइम की पाबंद हूँ। तेरी बाण गई। मैं अपने सारे काम टाइम से करती हूँ। गाइस हम अपना प्रैंक स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और सफाई में लगे हुए हैं, ठीक है। कुछ नहीं, तुम अपनी साफ सफाई पे ध्यान दो। हम तो साफ सफाई पे दे रहे, तुम कर क्या रहे? तुम्हारा इंतजार मैं कर रही हूँ, तुम्हारा इंतजार कि कब आप हमें लेके जाएंगे। गाड़ी साफ कर रही है। अब आओगे भी इसी, बस इसे ही धोआ धानी में लगे रहोगे? जल्दी है बस। हम तो चलने के लिए तैयार हैं, आना तो तुम्हें ही है। चलो ले आओ, बैठो। चलो और बताओ, ये स्मेल से आ रही है? क्या है? नेचुरल चीज है यार। नेचुरल लगे यार, बैठे हैं नहीं, तुम तो यहाँ बड़ा बड़ा करने लग गए। ये भी कोई हाथ में है। वो सुबह जो है ना, मैंने आलू के पराठे थे, वो थोड़ी इतनी क्वांटिटी में लेने थे पर मैंने इतनी में ले लिए, तो वे पेट में उछल उछल कर बाहर आ रहे हैं। मैं क्या करूँ? अब नु ये तो अपने हाथ की कोई बात नहीं यार। ठीक है, ये दिक्कत आ रही यार, जब ना रुक रहे तो मैं क्या करूँ? अपने हाथ की बात तो है। बंद ही कर। खिड़की भी ना बंद करी, खिड़की तो बंद कर दो यार कम से कम। यार मैंने इसलिए ही ना करी कि मुझे पहले से भी पाद पे पाद आ रहे थे, मैं कि कभी इसमें आके बेहोश होकर गिरना जाऊं। दूध वही खा रखा, तू कर ले बस स्टार्ट पड़ेगा भाई। आलू के पराठे आज थोड़े से, अरे यार ज्यादा ले लिए। लब्बू सड़ा था गया तो पता ये बात में पेट में से इसे तो बाहर निकल ली तो ज्यादा बढ़िया। पेट में गैस का गोला बन के अगर पेट फट जाता तो इससे तो ही सही है, बाहर निकल रहा। ज्यादा से ज्यादा तुम ही तो बेहोश हो गए, पर मैं तो सही रहूंगी। अब मैं बाजार इसीलिए जा रही हूँ, मेरे पेट में ये जो ना पाद बंद नहीं हो रहे आज। ये बंद हो गए तो खिड़की बंद कर लो। और तुम बेहोश हो गए तो मैंने मारियो बाद तो ये भी कोई हाथ में नू ही तो ना। सुबह से तो खिड़की खोल के चलूंगा नू तो बता दो मुझे चाची। सुबह से मैंने 100-200 पाद मार दिए। ये बसु तुम्हारी बात पे दुख करूं, चलती बार याद आवेगा तुम्हें पाद मारने मतलब। अब मैं बाजार नू ही तो जा रही थी, वो उस पैसे दवाई लेके आऊँ, वैध पैसे। मैं भी परेशान हो गई पाद मारते मारते आज। अरे यार, मेरा कमरा जाकर सूंघो, सड़ जाओगे। ओ भाई तुम ये बात बंद करो, चलते हो चलो, नहीं तो इसे अपना। तो मैं तो कह रही हूँ चलो, थोड़ी सी स्मेल सी बाहर निकल जाने दो। अब चलो यार, मेरे पेट में दर्द हो रहा। ये पाद कैसे तो थमे, ये तो थमी ना रे। पेट में जो ना ये गोला बन के नू बूम बड़ा का हो रहा। मैं कह रही कहीं बम ना फट जा। थोड़ी स्मेल से पास करो यार, तुमने फिर भी ठीक ही बोल रखी है।
ये भी चलेंगे, रुक जाओ। मैंने तो इस मारी खोल रखी मैं कि कभी गाड़ी में घुसती एकदम मन ना जा मैं अभी खोल लूं, तुम तो मार दोगे हंसी के थोड़। बस वो जो आज वो जो ना आलू तो आलू मैंने सबको तो खिलाए आलू के, सबको तो मैंने खिलाए आलू के और 2 मैंने खा लिए मूली के। और वो जो मूली निकल रही है ना काले नमक वाली, आए हाय बस। क्या करूं, मेरा तो सुबह से पेट भी दुख गया मैया, पाद मारते मारते। मैं किसी को बताऊं तो नहीं, मैं सही है तुझे पाद तो आ रहे हैं, कोई बिना पाद के परेशान, कोई पाद के परेशान। बड़ी दुख भरी जिंदगी हो गई मेरी, मेरे को पाद ही ना थम रहे। थम गए वो बंद करें मामले के। चलो मैं क्या मना करी, मुझे तो जल्दी ले चलो, कभी ये पेट का बम इस गाड़ी में ही ना फट जा। और भैया तुम नीचे उतर लो, तुम मोटरसाइकिल पे गए हो, खूब पाती चलिए तुम, चलो चलिए। अरे मुझको बाइक पे जब मैं गाड़ी में ही जाऊँ। क्यों, बालक है कि पेट में? बालक से भी ज्यादा बुरा दर्द हुआ, इतना दर्द तो मुझे लग की बार को भी ना हुआ जितना मुझे अब हो रहा। अरे मेरे पेट में गोला बन के भूम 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 हो रही है। दो। ये भी कोई हाथ की बात है, सुबह से इतने पाद मार दिए, मैं भी पाद के परेशान हो गई सुबह जब मेरे पाद। अरे यार बस पाद लिपट गए बस पाद के लेके, पता नहीं है भगवान। और सुबह की बात तो सुनो, जब मेरे सुबह गैस बनी मैं इतनी परेशान, फिर मैंने मम्मी को बताई तो मम्मी ने कह रही वो ले ले क्या कह मैं काला नमक और हींग, गैस ठीक हो जाएगी। वैसे तो मैंने जो मेरी बात सुनो, पहले मेरी बात सुनो, मैंने काला नमक और वो हींग लिया, ठीक है ना, और जब मुझे 2-4 पाद आए तो मुझे घना स्वाद सा आया। अरे यार चल खोली ना खिड़की, एक बार तुम पे 2 ही काम आवे, एक तो बोलना और एक पाद आना, बस रट गा रही इस चीज की ना यार की है बिना बात की। जब हम जाई पाद के मारे रहे हैं तो हम ईब चले, फिर ईब तो बंद कर लो। अरे यार हटिए, ओ हटिए भाई। अरे ना हटता यार, मेरा पेट भी दुख गया पाते। अरे यार नाक में चिड़की तेरे न चढ़ के साढ़े बेहोश हो जाएगा, नहीं बोले ले। ये तो मेरा खून है। हाँ खून के चढ़े, यूं तो तुम बोतल दे रही है इसे खून की। हाँ तुम ही पियो इसे ड्रिंक है, हमारे पास ही ना आया ड्रंक पी। अरे रुको, मुझे डॉक्टर के ले चलो यार, मुझसे पूछो मैं कि तुम तो सूंघ के परेशान हो गए, मैं मारते मारते परेशान हो गई। तुम जान दोगे? हाँ यार तुम अपनी गाड़ी स्टार्ट करो और चलो, ले चलो। की टाइम हो गया, टाइम दिखाओ मुझे। टाइम तो वही हुआ जो कल हुआ इस टाइम। चलो इवन हमारी बस बात, खिड़की बंद करो ताड़ भी। चलो पर यार मेरे पाद बंद करवा लियो, मैं पाते थक गई। ठीक है बंद करो जल्दी। अरे पाद ना यार चलो लास्ट है अब, अरे लास्ट है अब, अरे अब ना पा दूं, अरे अब ना पा दूं। गाइस ये तो पाद की बदबू सूंघ के भाग गए। तो आपको कैसा फ्रैंक लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। आपको अच्छा लगा है मैं जाके बुला कर लाती हूँ, मैं बता देती हूँ, ठीक है। मार्केट में मुझे मार्केट से कुछ सामान लेके जाना तो हमें है ही, ठीक है, पर मैं बुला के लाती हूँ कि अब पाद बंद हो गए, ठीक है। ओके बाय।